बीमार होकर योग करें या रुक जाएं? यह सवाल अक्सर उठता है। अमित को हल्की सर्दी थी, लेकिन उसने सोचा कि योग से इम्यूनिटी बढ़ेगी। उसने तेज प्राणायाम और सूर्य नमस्कार किया, लेकिन 2 दिन बाद उसकी तबीयत और खराब हो गई। जब शरीर पहले से वीक हो, तो एक्टिव योग से रिकवरी स्लो हो जाती है। ऐसे में हल्का योग, जैसे भ्रामरी या शवासन, बेहतर होता है। याद रखें, बीमार शरीर को रेस्ट और सौम्य प्रैक्टिस की जरूरत होती है। सर्दी खांसी में योग करना है तो गुनगुने कमरे में प्राणायाम से शुरुआत करें। क्या आपने कभी बीमार होकर योग किया है? अपने अनुभव कमेंट करें।